देख सकते हो हमारा राजकुमार से पनीर काट रहे हैं और उसके बाद तो पाइनएप्पल काटेंगे। ये पूरा कटा हुआ है और इधर मैं कांचा हूँ, इधर सेब काट रहे हैं। और ये हमारा रेस्टोरेंट है, आज चकाचक हो रहा है, पूरा साफ सफाई रोज होता है लेकिन सुबह सुबह ये पनीर हो गया हमारा। ये पनीर कट गया है। उसके बाद कल परसों बिजी चलेगा, दबा के चलेगा। चलना तो रोज चलता है लेकिन कल परसों ज़्यादा रहेगा। और कुछ बोलना चाहते हो क्या राजकुमार से? ये हो गया। और मुकेश जी कैसे हो? बढ़िया। अरे हमारा बिरयानी सेक्शन है, क्या चल रहा है? अरे चाइनीज सेक्शन हो गया। शेफ कैसे हो? ये नए नए आदमी है, शर्मा रहे हैं। यस यस यस। नए नए आदमी शर्मा रहे हैं, क्या कर सकते हैं हम? क्या कर रहे हो आप? हीरा कटिंग ये पूरा काट रहे ये इधर देखो तो इंडियन में मैं आ चुका हूँ। ये हमारा बन रहा है ग्रेवी का, येलो ग्रेवी का, वेज ग्रेवी का मटेरियल। इसमें जो कि ओनियन है, काजू है, मगज है। और चलो मैं तंदूर सेक्शन में दिखाना चाहता हूँ अपना सेक्शन में। ये सेक्शन बहुत ही बढ़िया तरीके से आ जाओ। सीधे पे इधर दिखाओ, इधर देखो नान का पेड़ा 6 महीना हो गया यहाँ का। 6 महीने में अब तो मैदा नहीं सीखा है। बताओ ऐसा नहीं हो जाता है। 25,000 सैलरी पूछता है। व्हाट दिस क्या हो गया? तो गाइस देख सकते हैं ये नान का पेड़ा है। हाँ और इसको मैदा लगाना नहीं आ रहा, मानो सब गुस्सा हो गया पूरा। देखो यार, ये बोलता है कि मेरे को 30,000 सैलरी से। यस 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 यस। वाह, ये हमारा सूस है भाई। हमारा सुशेफ पे सकल वाला आज। अरे और जल्दी पाइनएप्पल काटूंगा। बोलो देख रहे हो ना सुसे को कैसा काम करना है, कहाँ से सुसे आएगा। सुशेफ पे औकात रहना, औकात बच्चे का ऐसा काम करता है। सुसे का कोट अभी बनाना गया है, मन का आएगा फिर देखना। 5 मिनट के वीडियो के लिए बने रहिए। देख सकते हो पाइनएप्पल मेरे पास आ चुका है। अब कटिंग होगा हमारा पाइनएप्पल। उड़ा हो ना। 2 मिनट आप वेट कीजिए, पाइनएप्पल कटिंग करेंगे, ठीक है? हाँ ओके। फिर से करो, उड़ाओ। रेडी? हाँ हाँ तो गाइस हाँ देख सकते हो अभी पाइनएप्पल कटिंग होगा। हाँ बहुत बड़ी तरह पहले हम यहाँ से ऐसे, उसके बाद ऐसे नहीं है। वेरी डेंजरस। ये ऐसे करके मारेंगे। नाइस। बहुत ही बढ़िया तरीके से देख सकते हैं फीलिंग हो रहा है इसका। पाक में डालने हैं तो गाइस देखो तो पाइनएप्पल हमारा फीलिंग हो चुका है। अब इसको हम कटिंग कर लेंगे बहुत ही बढ़िया तरीके से। नदीप सब किधर हो? यस यस। ये कटिंग कैसा हो रहा है बताओ? एक नंबर है ना। वाह, इसको हम हड्डी इसका निकाल लेंगे। उसके बाद हम पीसेस बनाएंगे कुछ इस तरह 20 से 25 ग्राम का, ठीक है? यस भाई। कटिंग बहुत ही बढ़िया है। 6 पीस रहता है। ये हमारा 1 पोर्शन हो गया, ठीक है? एक पाइनएप्पल में 2 पोर्शन। यस। इसका नाम पाइनएप्पल, बहुत ज़्यादा किया पाइनएप्पल मसाला, तंदूरी पाइनएप्पल, बहुत प्रकार के होते हैं। नहीं इस डिश का नाम क्या है? इस डिश का नाम है पाइनएप्पल भूत गरम। यस यस। और बाहर का नज़ारा भी जाके दिखा सके। देख सकते हो बारिश हो रहा है, नज़ारा दिखाओ उधर। उधर को गिलास लगा रहा है, कप लगा रहा है, पानी का बोतल लगा रहा है। और सीधा लगाओ पूरा। कैमरा में फोकस करो। चलो हो गया फिर। थैंक यू। टाटा गुड बाय। देख सकते हो मैं आ गया हूँ इधर चाइनीज सेक्शन में। और क्या क्या काम कर रहे हैं सब लोग। हमारे चाइनीज शेफ है। नाम क्या है आपका? नाम क्या है आपका? नाम याज। याज। वाह वेरी नाइस। क्या कटिंग कर रहे हो आप? कैरेट।
कैरेट चॉप बड़ा वाह, ये देख सकते हो चाइनीज सेक्शन है। अभी मॉर्निंग का टाइम है और कैरेट कटिंग हो रहा है, बहुत बढ़िया। क्या बनाओगे इसका? इसका पोंचो सूप भाजी। वाह, वेरी नाइस वेरी नाइस। चलो मिलते हैं आपसे। हमारा स्टोर है, स्टोर ऐसा रहता है, पूरा सामान वामान अच्छे से लगाना है। आज हमारा स्टोर है, उधर से सामान लेके जाते हैं हम लोग। स्टोर ऐसा लगाना पड़ता है, डेटैग लगाना पड़ता है, स्टोर पूरा देखना पड़ता है हम लोग। और मैं किचन दिखा रहा हूँ आपको।